नमस्कार। काली खांसी के लिए और जैसे भी खांसी हो, काली खांसी हो, टीबी हो गई है या फिर सुरफा, आप मैं दिखा दे रहा हूँ। आपको लेना है 1 ग्राम की मात्रा में दिन में 3 टाइम 60 रुपये का आता है। और ये हयातीन, आपको मैं प्रोडक्ट्स दिखा दे रहा हूँ अच्छे से। हयातीन 2 ढक्कन करके दिन में 3 बार, 3 दिन ही लेना है। जैसे भी खांसी रहे 100% ठीक हो जाएगी, विश्वास रखिए। मैं कोई कंपनी का प्रचार नहीं कर रहा हूँ। नमस्कार। ज़्यादा जानकारी के लिए यूट्यूब चैनल आसान तंत्र को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर कर दें। नमस्कार।